So the next passage that we are going to see, it is the passage number 4. I said, medium term challenge for Indian manufacturing, medium term challenge for Indian manufacturing is to move from lower to higher tech sectors. Medium term challenge, yes or not? Medium term challenge means what I said? It is lying between low and high. It lies between what? Medium term challenge. It can be also, I said, that short period of time. Not short period of time, not high period of time. It is what? Medium term. Means the duration is not short period, duration is not high period. Uske beech ka term hai. I said, jaise kai prakar scale, small scale industries ko grow karne ke liye short duration, long duration, 2 months, long duration, 3 years, aur iske beech ko kya bola jayega? Medium term. The medium term challenge for Indian manufacturing is to move from lower to higher tech sectors, from lower to high value added sectors, and from lower to high productivity sectors. Three things, three characters I talk about. Medium term, not in the, I said that short term, this passage is not talking about short term, not talking about long term, it is talking about medium term challenge. For Indian manufacturing, yes or not? Not Indian service sector. So if it is manufacturing sector, means does not mean industrial service sector. It is an industry itself. To move from lower to high tech sectors. Ab hame apne sectors ko kya banana hai? Technologically upgraded in the medium term. And lower to high value. Again, I said that technology be upgraded and then the standard of goods produced should be also better. Yes or not? High valued. And from lower to high productivity. Then I said that production wise, I said that if it is a low production, there will be high productive. Medium tech industries are primarily capital industry intensive and resource processing. Yes or no? Capital intensive and resource processing. Capital intensive, I said that, suppose I said that agriculture is labor intensive. Yes or not? Indian agriculture is what? So there is a large amount of what? Labor. I said that, so humne yahan pe bola, yes, capital intensive. So which I said that? Which one I said that? Medium tech industries are, medium tech industries are primarily capital intensive and resource processing. Capital intensive, the large amount of capital required. Yes, another I said that it is what? Resource processing means I said that we have a natural resource. Yes or not? We have a mines, we have a minerals, we have, I said, the grains, we have a rice. So rice and jute, jute is giving jute industry. Yes or not? So jute ko humne kya kar diya? Processed. Yes or not? Then I said that iron has been processed into the iron steel industry. Aluminium ore has been processed into what? Aluminium industry. So natural resource, yes or not? So I said that resource processing. Getting my point, this word? I said it is a medium tech industries are primarily capital intensive and resource processing, and high tech industries are mainly capital and technology intensive. Yes or not? Usme kya kya hai? Capital and technology. Understood? High tech industries kaise hai? Capital more, and what I said that? Technology intensive. Getting my point? High tech industry. In order to push the share of manufacturing in overall GDP to the projected 25%, in order to push the share of manufacturing, abhi hame share ka matlab iska low hai, tabhi to bol rahe hai push karo. In order to push the share of manufacturing in our overall GDP to projected 25%, kitna project kiya gaya? 25%. Indian manufacturing needs to capture global market in sectors. Indian manufacturing needs to capture global market in sectors showing a rising trend in demand. Again, the read this line. In order to push the share of manufacturing in overall GDP to projected 25%. Hamara GDP mein kuch manufacturing hai. Aur unhone project kiya ki hame kitna achieve karna hai. How much GDP mein hamari manufacturing industry kitna kare? Yes, tell me. 25%. The Indian manufacturing needs to capture the global market. Indian manufacturing ko kya karna hoga? Yadi global market se demand hogi, then there will be produce and the supply. Then I said manufacturing needs to capture the global market in sectors showing rising trend in demand. To kis kis sector mein?
जहां जहां पे वर्ल्ड में राइजिंग ट्रेंड, जहां जहां से जैसे सपोज करो कॉटन टेक्सटाइल का डिमांड है, तो वील डू प्रोड्यूस मोर कॉटन टेक्सटाइल, यस आर नॉट? इफ इन द वर्ल्ड देर इज एन हाई डिमांड ऑफ सीमेंट इंडस्ट्री, वील गो फॉर सीमेंट प्रोडक्शन. वट एवर इट इज इन द मोर इन डिमांड, इफ आई से दैट दैट वील वॉट मैन्युफैक्चर, यस आर नॉट? देन वील बी आवर जी डी पी ऑफ आवर इंडिया 24.5% विल बी एबल टू जो टारगेट प्रोजेक्ट है, यस आर नॉट? तो हमारे राइजिंग ट्रेंड इन द वॉट ग्लोबल लेवल पे जो ट्रेंड है डिमांड का, दैट वी हैव टू, यस आर नॉट? एंड दिस सेक्टर्स आर लार्जली हाईली टेक्नोलॉजी एंड कैपिटल इंटेंसिव. और वो कौन सा सेक्टर बताया इन लोगों ने कि जिसमें हमें मैन्युफैक्चरिंग करना चाहिए? हाई टेक्नोलॉजी एंड हाई इंटेंसिव, कैपिटल इंटेंसिव एंड हाई, विच वन आई सेड दैट? टेक्नोलॉजी इंटेंसिव. और हाई टेक इंटेंसिव में हमें डालना चाहिए अपने ज्यादातर मैन्युफैक्चरिंग, किसमें करनी चाहिए? हाई टेक इंटेंसिव एंड हाई कैपिटल इंटेंसिव. और इसको कौन से इंडस्ट्री कहते हैं? मीडियम टेक और हाई टेक. मीडियम टर्म इंडस्ट्रीज क्या है? कैपिटल इंटेंसिव एंड रिसोर्स प्रोसेसिंग, यस आर नॉट? कैपिटल इंटेंसिव एंड रिसोर्स. और हाई टेक इंडस्ट्री इंडिया में क्या है? हाई कैपिटल इंटेंसिव एंड हाई टेक्नोलॉजी इंटेंसिव. और दोबारा ध्यान से, और इसी की मांग है डिमांड में, वर्ल्ड में किसकी डिमांड है ज्यादा? किसकी डिमांड? हाई टेक एंड हाई कैपिटल. तो दोबारा मैं पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे. द मीडियम टर्म चैलेंज फॉर इंडियन मैन्युफैक्चरिंग इज टू मूव फ्रॉम लोअर टू हाई टेक सेक्टर्स, यस आर नॉट? फ्रॉम लोअर टू हाई टेक सेक्टर्स हमें बढ़ना है, लोअर टू हाई टेक. फ्रॉम लोअर वैल्यू टू हायर वैल्यू एडेड सेक्टर्स एंड फ्रॉम लोअर टू हायर प्रोडक्टिव सेक्टर्स. मीडियम टेक इंडस्ट्रीज आर प्राइमरली वॉट? कैपिटल इंटेंसिव एंड रिसोर्स प्रोसेसिंग. हमारे यहाँ जो मीडियम टेक्नोलॉजी वाली इंडस्ट्री है कौन? यस, टेल मी. स्टील इंडस्ट्री, एल्युमिनियम इंडस्ट्री, ये सारी क्या है? कैपिटल लगाओ और साथ में क्या करो? रिसोर्स को प्रोसेस. बट इट हैज बीन सेड दैट एंड हाई टेक इंडस्ट्रीज आर मेनली कैपिटल एंड टेक्नोलॉजी इंटेंसिव. इन ऑर्डर टू पुश द शेयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इन ओवरऑल जीडीपी टू बी द प्रोजेक्टेड 25%, हम लोगों ने कितना प्रोजेक्ट किया? दिस पैसेज सेड दैट व्हाट इज द प्रोजेक्शन? व्हाट इज द प्रोजेक्शन टू अचीव? 25% ऑफ द जीडीपी. इंडियन मैन्युफैक्चरिंग नीड्स टू कैप्चर ग्लोबल मार्केट, यस आर नॉट? इसके लिए बोला गया कि इंडियन इंडस्ट्री हैज टू अचीव द व्हाट? ग्लोबल मार्केट कैप्चर करना होगा इन सेक्टर शोइंग राइजिंग ट्रेंड इन डिमांड. जिस जिस सेक्टर में डिमांड ज्यादा होगा वही इंडिया विल प्रोड्यूस. और कौन सा सेक्टर में हाई डिमांड है? दिस सेक्टर्स आर लार्जली हाई टेक्नोलॉजी एंड कैपिटल इंटेंसिव. इसका मतलब विच इंडस्ट्री? हाई टेक इंडस्ट्रीज, यस आर नॉट? इज इट ओके? पैसेज इज क्लियर नाउ? लेट्स गो टू द ऑप्शन. यस, ऑप्शन के लिए आपको दोबारा मैं 6 points, जो पॉइंट्स है वो याद रखेंगे, बिना पढ़े ध्यान में रखेंगे. क्या पॉइंट्स दिमाग में होना चाहिए? इट शुड बी आउट ऑफ द कंटेक्स्ट नहीं हो, यस आर नॉट? इफ इट इज डायरेक्टली लुकिंग लाइक जो हमने पढ़ा है वो है ही नहीं इसमें, इट मीन्स इट इज रॉन्ग, यस आर नॉट? अगेन इफ आई से दैट इफ इट इज डायरेक्टली समथिंग फ्रॉम द पैसेज इट इज ऑल्सो रॉन्ग, बट इट लुक समथिंग फ्रॉम द पैसेज इट इज करेक्ट. फिर हमें देखना ऑल वाला, यस आर नॉट? फिर हमें देखना सर्टेनिटी, डिग्री ऑफ सर्टेनिटी इंप्लाइज एंड ऑल, इज इट ओके? आई सेड दैट विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मोस्ट लॉजिकल एंड रेशनल इन्फ्रेंस दैट कैन बी मेड फ्रॉम द अबव पैसेज. इंडिया जीडीपी, ध्यान से, अब किसी को कोई हमें सही लगे तो सही करते चलेंगे एंड कुछ गलत लगे देन विल कीप ऑन कैंसलिंग इट. लास्ट में हमें पता चला दो सही है, अब उसमें देखेंगे विच इज द बेस्ट वन, यस आर नॉट? इंडिया जीडीपी डिस्प्लेस हाई वैल्यू एडेड एंड हाई प्रोडक्टिविटी लेबल्स, हाई वैल्यू एडेड एंड हाई प्रोडक्टिविटी लेबल्स इन मीडियम टेक एंड रिसोर्स प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, यस आर नॉट? इंडिया की जीडीपी कैसे दिखा रही है? इंडिया जीडीपी डिस्प्लेस हाई वैल्यू एडेड, हाई प्रोडक्टिविटी लेबल्स. क्या हम लोगों ने इस पैसेज में हाई प्रोडक्टिविटी पढ़ा? पढ़ा. हाई वैल्यू एडेड पढ़ा? पढ़ा. क्या हमने मीडियम टेक इंडस्ट्रीज पढ़ा? और मीडियम टेक इंडस्ट्री कैसी इंडस्ट्री है? स्टेल में रिसोर्स प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है, यस. और दोबारा इसमें हम लोग जाएं, हमने क्या देखा? लाइन देखें,
medium tech industries are primarily capital intensive, resource processing, and high tech industries are mainly capital and technology intensive. In order to push the share of manufacturing in overall GDP to project 25%, Indian manufacturing needs to capture global market in sectors showing rising trend in demand. And these sectors are largely high technology and capital intensive. So, kiska demand hai jyada? Kiska demand hai? High technology, high capital intensive? Yes or not? और कहीं ना कहीं हम अपने यदि हाई है तो हम लोग उसको नहीं अचीव कर, वो ना हमारे पास नहीं है. यस आर नॉट? हमारे पास कौन सा नहीं है? इफ आई से दैट, लिसन मी केयरफुली, सिंपल सा वर्ड ये कह रहा है, इट इज सेइंग दैट आई सेड दैट द टू मीडियम टेक, अनदर वन इट इज आई सेड दैट हाई टेक, और हाई टेक मीन्स आई सेड दैट कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी. और अभी राइजिंग ट्रेंड क्या है इंडिया वर्ल्ड में? हाई टेक एंड हाई, और मुझे ये फॉलो करना है टू अचीव. और शायद हम लोग वो ना करके हम लोग किसके ऊपर लगे हुए हैं, इसीलिए हम लोग नहीं अचीव कर रहे. नहीं, यस आर नॉट? वी आर नॉट अचीविंग, वी आर नॉट अचीविंग आवर डिमांड, क्योंकि हमारी प्रोडक्शन क्या है? नॉट एज पर द डिमांड इन द व्हाट? ग्लोबल मार्केट. बोला था ना कि वी नीड टू गो फॉर व्हाट? कैप्चरिंग द ग्लोबल मार्केट. एंड ग्लोबल मार्केट का ट्रेंड क्या है? टेल मी. हाई टेक एंड हाई इंटेंसिव, कैपिटल इंटेंसिव, हाई टेक इंटेंसिव, और हम लोग वो नहीं कर रहे हैं, उसी को फॉलो करना. डिमांड, इस लाइन को पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा. आई सेड दैट इंडियन मैन्युफैक्चरिंग नीड्स टू कैप्चर द ग्लोबल मार्केट इन सेक्टर शोइंग ए राइजिंग ट्रेंड इन द डिमांड. और किसका ट्रेंड है राइजिंग ट्रेंड? हाई टेक इंडस्ट्रीज का. इसका मतलब हमारी जो जीडीपी, हम लोग जो अब ज्यादा, हम लोग 25 को नहीं अचीव कर पा रहे हैं. वाई? क्योंकि हम लोग ज्यादातर किसमें अभी काम कर रहे हैं? यस, मीडियम टेक पे. यस, इट इज समवेयर. हमने क्या बोला? डायरेक्टली आप मत सोचे कि डायरेक्टली इट विल कम फ्रॉम द पैसेज. इट विल बी, आई सेड दैट विल डायरेक्टली लाइन नहीं होगा, लेकिन इट इज फीलिंग लाइक दैट इज कमिंग फ्रॉम द पैसेज. तो पहले जरूरी नहीं कि हम लोग इसको क्या लेते हैं, फर्स्ट ऑप्शन. लेट्स टेक टू एन एक्सटेंट, इट इज करेक्ट. इंडियाज जीडीपी डिस्प्लेस हाई वैल्यू एडेड एंड हाई प्रोडक्टिविटी लेबर्स इन विच? इन विच? मीडियम टेक एंड रिसोर्स प्रोसेसिंग इंडस्ट्री. नेक्स्ट वन इज प्रमोशन ऑफ कैपिटल एंड टेक्नोलॉजी इंटेंसिव मैन्युफैक्चरिंग नॉट पॉसिबल इन इंडिया. कहीं बोला है ये? अपने तरफ से कहानी बना रहा है ये? यस आर नॉट? इट इज एग्जैक्टली आउट ऑफ द कंटेक्स्ट ऑफ पैसेज. इट इज ओके. सो सेकेंड ऑप्शन इज रॉन्ग. इंडिया शुड पुश अप द पब्लिक इन्वेस्टमेंट. वेरी गुड. कभी कहाँ बोला पब्लिक इन्वेस्टमेंट करना है? और हम, हमारी फीलिंग आती है ना कि ऐसा ऐसा करेंगे तो इंडस्ट्री ग्रो होगा, तो हम अपने फीलिंग को छोड़ दें. अंडरस्टूड? वी शुड बी लाइक आई सेड दैट हॉर्स. आगे में बंदे जो पैसे बोला वो नहीं सोचना है, आउट ऑफ द कंटेक्स्ट नहीं. तो इंडिया शुड पुश अप द पब्लिक इन्वेस्टमेंट एंड इंक्रीज द प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इन द रिसर्च एंड डेवलपमेंट टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन स्किल. वाओ, बेस्ट लाइन है ये, तो हमें करना है. लेकिन अकॉर्डिंग टू द पैसेज इट इज रॉन्ग. India has already gained a great share in the global market in sectors showing a rising trend in demand. कहाँ पे मैसेज पे, कहाँ पे बोला हुआ? यदि आप सभी को कैंसिल भी करते हो तो आपको कौन सा बचता है? तो which option is correct? Which option is correct? Understood it? समझ में आया? And always try to remember, I said that, always try to remember, I said, 6 points. और सबसे important कौन सा? Out of the context. हमेशा examiner try to give you. और इसके वजह से आप कैट के भी क्वेश्चन कर जाएंगे. रिमेंबर दैट. द नेक्स्ट फिफ्थ पैसेज, इज इट ओके? एंड ऑलवेज कीप इन माइंड ऑल वगैरह वर्ड जब भी आए, सो रीड द फिफ्थ पैसेज, देन आई विल कम ऑन टू इट. रीड द फिफ्थ पैसेज एंड आंसर इट. Read it carefully.